अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। नींबू पानी के बारे में तो सभी जानते हैं, लेकिन अब माहिर ने अदरक के पानी के ऐसे हैरतकुन फ़ायदे बता दिए हैं कि सुनकर हर कोई इसका रोज़ाना इस्तेमाल शुरू कर देगा। अदरक पानी का सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है, ये मोटापे से निजात पाना और पेट, कूल्हों और रानों की चर्बी गिराने के लिए अहम किरदार अदा करता है। इसके अलावा ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को ठीक रखता है, हाई ब्लड प्रेशर को नीचे लाता है। अदरक के फ़ायदे जितने भी बताए जाएं उतने ही कम हैं। सर्दी लगने और फ्लू से बचाता है, निज़ाम हाज़मे की खराबियों को दूर करता है और जोड़ों के दर्द से निजात दिलाता है। इतने सारे तिब्बी फ़ायदों का हामिल अदरक का पानी बनाना और इस्तेमाल करने में भी बहुत आसान है। इसके लिए थोड़ी मिकदार अदरक के टुकड़े, 1.5 लीटर पानी और 1 लीमू लें। पानी को किसी बर्तन में डालकर चूल्हे पर रख लें। जब उबलने लगे तो इसमें अदरक के टुकड़े डाल दें और 15 से 20 मिनट तक हल्की आंच पर उबलने दें। फिर उतार कर ठंडा कर लें और इसमें नींबू शामिल करके पिएं। माहिर ने इसके इस्तेमाल का बेहतरीन वक्त भी बताया है। इनका कहना है कि बेहतरीन नताइज के लिए रोज़ाना अदरक का पानी 1 गिलास सुबह नाश्ते से पहले और 1 गिलास रात के खाने से पहले पिएं।